हेलो दोस्तों, आज मैं होम्योपैथिक दवाई का रिव्यू करने जा रहा हूँ। BC6। ये मैंने दोनों डब्बियाँ इसीलिए रखी है क्योंकि मैं बताना चाहता हूँ कि आपको इंग्लिश दवाई का क्या फ़र्क है और होम्योपैथी का क्या फ़र्क है। ठीक है, जो होम्योपैथिक की होती है दवाई, जैसे कि ये हमारे शरीर के इम्यूनिटी सिस्टम को सही रखता है, बनाए रखता है। अंग्रेजी दवाई एमरजेंसी के लिए ठीक है, लेकिन हम इसे ज़्यादा यूज़ करते हैं तो हमारी इम्यूनिटी शक्ति कम होती जाती है। इसीलिए तो ये पीने में थोड़ी सी कड़वी होती है, बच्चे लेने में भी थोड़ा हिचकिचाते हैं। और इसमें टैबलेट है, ठीक है, जैसे कि मैं खोल के दिखाता हूँ इसको मैं। जैसे कि ये पीने वाली दवाई है, ठीक है, सर्दी जुकाम पैरासीटामोल इसमें मिला है। और ये मैं ले आया था बच्चों के लिए, जैसे उनको जुकाम खांसी रहती है और इसका रिजल्ट बढ़िया है। मैंने सोचा चलो इसकी वीडियो बना के, ठीक है, रिव्यू करते हैं इसका। तो ये कैसी होती है मैं दिखाता हूँ इसको खोल के। ये इस तरह की होती है, ठीक है दोस्तों। होम्योपैथिक की दवाई है BC6, ठीक है। ये होती है खांसी के लिए, कोल्ड के लिए, बुखार भी हो वो भी ठीक कर देती है। ये बच्चों को बुखार रहता हो, ठीक है, इम्यूनिटी सिस्टम मतलब शरीर को स्ट्रॉन्ग भी बनाती है ये दवा, ठीक है। इसमें ऐसी टैबलेट होती है, जैसे कि ये वाली गोलियाँ इसी तरह की। इसको लेना है, इसको लेने के लिए हमें ये गोलियाँ को हाथ नहीं लगाना। इसमें जैसे कि बच्चों के लिखा हुआ है कि अड्डा मतलब किस उम्र के कितने बच्चों को कितनी गोली देनी है, ठीक है, ये सब लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। उस हिसाब से गोली देनी है। जैसे हाथ नहीं लगाना इसको, बस ऐसे ढक्कन में डाल के, ठीक है, बच्चे के मुँह में ये गोली रख देना है, ठीक है। वो उसको हौली हौली चूसता रहे, चबा के जैसे कुछ खाना है खा ले वो, ठीक है। तो ये गोली 3-3 घंटे बाद देनी है, तो आपको 2-3 दिन में फ़र्क लगना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ये दवाई बहुत अच्छी है, ठीक है। होम्योपैथिक की शॉप से आपको मिल जाएगी, आप ज़रूर खरीदें, ठीक है। इसका एक्सपायरी डेट भी बहुत लंबी होती है, ठीक है। 5-6 साल तक, काफ़ी टाइम तक होती है। जैसे कि इसका प्राइस मैं बता देता हूँ कितना है। इसका प्राइस लिखा हुआ है 185 रुपये इसका पड़ जाएगी, ठीक है। कई डिस्काउंट भी दे देते हैं, ठीक है, 10-15 रुपये। तो आप इसे अगर बच्चों को या घर पे किसी को, बड़े भी खा सकते हैं, किसी को जुकाम सर्दी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें।